हेलो फ्रेंड्स, मैं कैरोप्रैक्टर डॉक्टर प्रीति गुप्ता। सर मेरे पास अयोध्या से आए हैं। सर को सर्वाइकल और लंबर की प्रॉब्लम है, जिसके कारण इनके बोथ लेग में पेन जाता है। एक साइड में पेन ज्यादा जाता है और एक साइड में कम रहता है। और ये सिर्फ प्रॉब्लम इनको हुआ है कमर का और गर्दन का नस दबने की वजह से। देखिए,